डाइवर्टर स्पाउट में पानी नहीं आ रहा था। देखिए नल खुला हुआ है फिर भी पानी नहीं आ पा रहा। चलिए जाली खोल करके देखते हैं फ़िल्टर, कहीं फ़िल्टर तो चौक नहीं है इसका। फ़िल्टर खोलते हैं। देखो फ़िल्टर खोलते ही पानी आने लगा, कितना ज़्यादा कचरा है इसके अंदर। अब हम इस कचरे को क्लीन करते हैं। क्लीन करने के बाद हम दोबारा से जाली फिट करेंगे और पानी चालू रहने देंगे थोड़ी देर, जो कचरा वगैरह होगा वो निकल जाएगा। अब हम इसको क्लीन कर लेते हैं। क्लीन करने के बाद हम दोबारा से जाली को लगाएंगे। कभी भी ऐसी दिक्कत हो तो जाली खोल करके साफ़ कर लेनी चाहिए।